We have finally reached to our destiny, and here is our team. Sir, sir, sir. Hello. Hi. We have reached our first destiny, that is तो हम लोग पहुंचने वाले हैं दिल्ली, गाजियाबाद क्रॉस कर चुके हैं और थोड़ी देरों में हम आपसे मिलेंगे दिल्ली में, और दिल्ली के बाद मिलेंगे जयपुर, और जयपुर के बाद मिलेंगे उदयपुर में। फिर आपको दिखाते हैं दिल्ली है दिल वालों की। Are you guys excited? Yes, so much excited.